أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال عز وجل في مقام آخر واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين محترم ناظرين وسامعين وسامعات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسلام اور احترام انسانیت اس کانفرنس میں جس موضوع کے تحت مجھے آپ کے سامنے خطاب کرنا ہے وہ ہے اسلام میں خونی رشتوں کی اہمیت اور حقوق میرے اس ٹاپک کے جو ہے دو جز ہیں پہلا جز خونی رشتوں کی اہمیت اور دوسرا جو پارٹ ہیں حقوق ویسے عنوان جو ہے بہت طویل ہیں جس کے لیے کافی گھنٹے چاہیے لیکن میں مختصر وقت میں جو ہے اہم باتوں کی طرف جو ہے روشنی ڈالوں گا اس کی طرف جو ہے اشارہ کروں گا خونی رشتوں سے مراد حسب نسب کے رشتے ہیں ابھی آپ اب تک جو ہے آپ دینی رشتوں کے تعلق سے جو ہیں بہت ہی بہترین خطاب آپ سماعت فرمائے تھے مجھے آپ کے سامنے حسب اور نسب سے جو رشتے بنتے ہیں ماں باپ ہیں والدین ہیں دادا دادی اور اسی طرح چاچا اور پھوپی والد کی طرف سے اور ان کی اولاد اسی طرح ننیال میں دیکھیں ماں ہیں تو ان کی نانا نانی کا رشتہ بنتا ہے خالہ اور ماموں کا رشتہ اور ان کی اولاد اسی طرح ہمارے جو خونی رشتے ہیں ہمارے بھائی ہوتے ہیں سگے بھائی ہوں اللاتی بھائی ہوں اخیافی بھائی بہنیں ہوں یہ تمام جو ہے خونی رشتوں میں جو ہے داخل ہوتے ہیں تو ان رشتوں کی کیا اہمیت اسلام میں بتائی گئی ہیں اور اسی طرح دوسرا جو جز ہیں حقوق کے سلسلے میں کچھ اہم باتیں آپ کے سامنے رکھنی ہیں محترم ناظرین اسلام دین رحمت ہے اور یہ ایک مکمل نظام حیات ہے جس کی تعلیمات جہاں اللہ رب العالمین کے حقوق کو شامل ہیں وہیں پر بندوں کے حقوق کی جو ہیں وضاحت مکمل تفصیلات اس دین میں جو ہے موجود ہیں کھول کھول کر اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن مجید میں اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں جو ہے بیان فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے حقوق کے ساتھ ساتھ بندوں کے حقوق کو بڑی اہمیت اللہ تعالیٰ نے دی بے شمار آیتیں ہیں بالخصوص سورہ اسراء میں اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنے حق کا ذکر کیا والدین کا جو ہے ذکر اللہ تعالیٰ نے فوراً کیا وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا کہ تمہارے رب نے یہ حکم دیا یہ فیصلہ کیا ہے تمہیں تاکید کی ہے کہ صرف اس کی عبادت کرو صرف اس کی بندگی کرو اور اللہ تعالیٰ نے فوراً کہا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا یاد رکھنا اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا اور ان کے دیگر حقوق اللہ تعالیٰ نے جو ہے بیان فرمائے اسی طرح سورہ نساء آیت نمبر 36 میں آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے شروع میں جو آیت میں نے پڑھی وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى اللہ نے کہا ایک اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرو نہ اس کی ذات میں نہ اس کے صفات میں نہ اس کی عبادت میں صرف اس اکیلے کی جو ہے بندگی کرو اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کرو فوراً اللہ نے کہا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ وَبِذِي الْقُرْبَى اور والدین کے بعد اللہ نے کہا وَبِذِي الْقُرْبَى رشتہ داروں کے حقوق ادا کرو آگے میں تفصیل سے جو ہے حقوق کے سلسلے میں روشنی ڈالوں گا شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ حجرات میں اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایہا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا اے لوگوں ہم نے تم کو ایک مرد اور ایک عورت سے جو ہے پیدا کیا وجعلناکم شعوبا و قبائلا تمہیں خاندان اور قبیلوں میں جو ہے ہم نے تم کو باٹا لتعارفو تاکہ تم آپس میں ایک دوسرے کو پہچان سکو
इन्ना अकरमकुम इन्नल्लाहि अतकाकुम, आगे अल्लाह ने कहा याद रखो तुम में सबसे ज्यादा बाइज्जत अगर कोई है, अतकाकुम सबसे ज्यादा तुम में अल्लाह से डरने वाला वो बाइज्जत इंसान है, जिसके पास माल दौलत हो, जिसके पास दुनिया के असबाब हो वसाइल हो, वो बाइज्जत नहीं। अल्लाह ताला ने कहा जो तुम में सबसे बेहतर अल्लाह से डरते हुए जिंदगी गुजारने वाला और इन दीनी और खूनी और इंसानी हकूक अदा करने वाला ये बंदा जो है तुम में सबसे बेहतरीन इंसान है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे अज़ीम इंसान है, तमाम अंबिया में अफजल, तमाम इंसानियत में सबसे ऊंचा मकाम पाने वाले हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, जिन्होंने जहां बंदगी का हक अदा किया, अपनी पूरी ज़िंदगी अल्लाह की इबादत की और इबादत के साथ साथ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुकूक को पामल नहीं किया, हुकूक को मुकम्मल अदा किया, चाहे वो खूनी रिश्ते हों, चाहे वो दीनी रिश्ते हों, चाहे वो इंसानी हुकूक हों रिश्ते हों, तमाम हुकूक को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निभाया, उसको अंजाम दिया अपने कौल से, अपने फेल से, अपने अमल से। और सहाबा के ऐसे बेहतरीन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरबियत की कि आज दुनिया के लिए जहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए उस्वा है, हमारे लिए नमूना है, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, अल्लाह के नबी की ज़िंदगी हमारे लिए उस्वा है, आइडियल है, वहीं आपके सहाबा इकराम सहाबियात उम्महातुल मोमिनीन की ज़िंदगी हमारे लिए आइडियल है, उस्वा। और इसी तरह मोमिन, एक बंदे मोमिन वो होता है जो रिश्तों को जोड़ता है, रिश्तों को जो है तोड़ता नहीं, उसको जोड़ता है, उसको निभाता है। और इस्लाम ने इस बात पर हमेशा जोर दिया रिश्तों की जो है अज़मत, रिश्तों का एहतराम और इंसानियत का एहतराम की जो है इस्लाम ने ताकीद दी, हुक्म दी और उसको खोल खोल कर जो है बयान फरमाया, ख़ास तौर से खूनी रिश्तों के सिलसिले में। खूनी रिश्तों के सिलसिले में जितनी हिदायात हमें मिलती हैं बहुत ज़्यादा हिदायात हैं, कुतुब अहादीस को आप देख लें, कुतुब तफासिर को आप देख लें, उलमा के दीगर किताबों का आप देख लें, हर जगह आपको खूनी रिश्तों की अहमियत और उनके हुकूक के सिलसिले में जो हैं तफसीली बातें आपको मिलेंगी। और अहले ईमान की एक सिफत, वैसे बहुत सारी सिफात का जो है अल्लाह ताला ने जिक्र किया है, सूरह रात में अल्लाह ताला ने एक बेहतरीन सिफत अल्लाह ने बताई, वल्लदीना यसिलूना मा अमर अल्लाह बी, कि मोमिन बंदे वो होते हैं, मोमिन बंदियाँ वो होती हैं कि अल्लाह ताला ने जिन रिश्तों को जोड़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया वो इन रिश्तों को जोड़ते हैं, उन रिश्तों को निभाते हैं। तो मोमिनों की एक अजीम सिफत अल्लाह ताला ने बताई कि वो रिश्तों को जोड़ते हैं, वयख्शौना रब्बहुम, और अल्लाह ने कहा अपने रब से डरते हैं, वयखाफूना सूअल हिसाब, और आखिरत में बुरे हिसाब से डरते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह ताला पूछ लें अपने हुकूक, और अल्लाह के हुकूक का मामला हम जानते हैं। मोमिन क्यों डरते हैं? अल्लाह की इबादत करके डरते हैं, हुकूक को अदा करके भी डरते हैं, और ये डर क्यों हैं? क्यों अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुकूक में अगर कुछ कोताही हो जाए अल्लाह चाहे तो अल्लाह माफ़ कर सकता है, लेकिन बंदों के हुकूक में अगर कोताही हो जाए, नाफरमानी हो जाए, उनके हुकूक को हम छीनें, उनके हुकूक को अदा ना करें या उनके हुकूक को गसब करें, तो ये हक ऐसा है कि जब तक बंदा माफ़ ना करे अल्लाह ताला उसको माफ़ नहीं करेंगे, अल्लाह उसको माफ़ नहीं करेगा। तो इससे भी हर फतायन, आखिर का लफ्ज गौर करें इस लफ्ज पर, वला थकीनी इला नफ्सी, तरफत आइन, पलक झपकने के बराबर, ऐ अल्लाह तेरी रहमत से हमें दूर ना करना। क्योंकि जो बंदा थोड़ी भी थोड़े से वक्फे के लिए, थोड़ी सी मुद्दत के लिए अल्लाह से दूर हो जाए तो उस पर शैतान मुसल्लत होता है, शैतान हमेशा कोशिश करता है। इंसानों में से जो शयातीन हैं, इंसानों में जो अहले शर हैं, शर फैलाने वाले हैं, जिन्ना तो शयातीन हैं, हमेशा कोशिश करते हैं कि हमको उचक लें, हमें गुमराह कर दें, हमारा ताल्लुक रब से काट दें। तो आज देखिए मामला क्या है, हम अपने समाज का, अपने नफ्स का जायजा लें, मुहासबा करें अपनी जिंदगी का, अपने घर का, अपनी खानदान सोसाइटी का और पूरी दुनिया का हम अगर जायजा लें तो आज क्या मामला है। ये फसाद आज जहाँ दीगर फसादात हैं, जहाँ दीगर फसाद फैलाने वाले, वहाँ एक फसाद फैलाने, कहीं ऐसा ना हो हम यहाँ आगाह रहें, मुतनब्बा रहें, कहीं ऐसा ना हो कि जाने या अनजाने में हमसे भूल हो जाए, कि हम भी इन फसाद मचाने वालों में शुमार हो जाएं और हम खुद बद्दुआ करें और उस बद्दुआ में हम भी शामिल हो जाएं। अल्लाह अकबर, ये बहुत बड़ा मामला है, बहुत ख़तरनाक जो है मामला है। और जहाँ कुरानी आयत वहाँ अहादीस में भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिसे मैंने इशारा किया, आपने इसका अहतमाम किया, इन रिश्तों को आपने निभाया, सहाबा की इस पर तरबियत फरमाई, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह शुअरा की
वह आयत करीमा सूरह शुरा की आखिरी आयतों में से, वह अंदर आशीरतक अलअक़रबीन, जब यह आयत नाजिल हुई कि अपने करीबी रिश्तेदारों को डराओ, अल्लाह का पैगाम सुनाओ। सफा की पहाड़ी पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चढ़कर सबको जमा किया, हर एक खानदान का नाम लेकर उनको जमा किया और उनको दावत दी, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सारी तालीमात दी। अनकिदु अनफुसकुम मिनन नार, कहा कि लोगों जहन्नम से अपने आप को बचा लो, जहन्नम से अपने आप को बचा लो, एक अल्लाह की वहदानियत को इकरार करो, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो, अल्लाह की बंदगी करके जिंदगी गुजारो, कामयाब हो जाओगे। सिर्फ अरब नहीं, तमलिकुल अरब वल अजम, सिर्फ अरब नहीं बल्कि पूरी दुनिया के मालिक बन जाओगे, पूरी दुनिया की हुक्मरानी तुम्हें मिलेगी। और वहीं पर अल्लाह के नबी सास ने यह भी कहा, गैर अन्न लकुम रहमन साबुल्लुहा, अल्लाह के नबी सास ने कहा, गरचे के काफिर थे रिश्तेदार अल्लाह के नबी सास के खानदान वाले बहुत सारे जो कुफ्र पे मरे, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिम्मेदारी अदा की, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान नहीं लाए, फिर भी आपने कहा, रिश्तेदारी को निभाते हुए कहा कि तुम्हारे साथ मेरा रिश्ता है, गरचे कि तुम काफिर हो, गरचे कि तुम मुशरिक हो, नाफरमान हो, लेकिन ये रिश्ते का जो हक है उसको मैं बराबर अदा करता रहूँ। अल्लाहु अकबर। तो इससे अंदाजा कीजिए कि अगर हमारे रिश्तेदार, हमारे अगर वालिदैन, हमारे जो है खूनी जो रिश्ते जिसके बारे में हसबी नसबी रिश्ते, अगर उनमें से कोई काफिर भी हो उसके साथ एहसान का मामला किया जाए। आगे जो हुकूक मैं जिक्र करूँगा, अक्सर हुकूक जो है उसमें उनके साथ हुस्ने सलूक का मामला, उनकी मदद करना, उनके साथ खैर खाई करना, ये जो है इसका हुक्म दिया गया। इशारा करूंगा एक वाकई की तरफ, सुलह हुदैबिया के मौके पर अस्मा बिनत अबी बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा आई, और उनकी वालिदा जिनको अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तलाक दी थी, वो कुफ्र की हालत में थी, वो कुफ्र की हालत में थी, और उन्होंने आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अस्मा ने जिक्र किया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कि मेरी वालिदा चाहती हैं कि मैं उनके साथ सिला रहमी करूँ, मैं उनके साथ जो है सिला रहमी करूँ, सिला रहमी करूँ। ये इसका हुक्म जो है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उन्होंने पूछा तो आपने कहा कि हाँ, वो काफिरा थी, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है सिला रहमी का हुक्म दिया। और इसी तरह हम जानते हैं अल्लाह ताला ने कुरान में जो है सूरह अनकबूत में, सूरह लुक़मान में अल्लाह ताला ने इस बात का हुक्म दिया है कि वालिदैन के साथ अल्लाह ने वसीयत की कि एहसान का मामला करें, हुस्ने सलूक का हम मामला करें, और दुनिया में उनके साथ अच्छा बर्ताव करें, गरचे कि वो काफिर हों, इलाए के शिर्क का हुक्म दें तो वहाँ उनकी इताअत व फरमाबरदारी नहीं की जाएगी। इसी तरह अहादीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुकूक की अहमियत के सिलसिले में बहुत सारी बातें आपने बताई, इन और सही हदीस में काफ़ी रिवायतें हैं मुख्तलिफ तुरुक से, मुख्तलिफ अल्फाज से, कि सिला रहमी को जब अल्लाह ताला ने पैदा किया तो अर्श के एक पाए से जो है उसने खड़े हो उसको पकड़ कर अल्लाह से गिड़गिड़ाई और आजिज़ी की, तो अल्लाह ताला ने कहा, क्या तुझे बात पसंद नहीं, अनासिल मन वसला की, कि मैं उस बंदे को अपने आप से जोड़ दूं जो जो बंदा तेरे साथ सिला रहमी करे, तुझको जोड़े, सिला रहमी का ये जो अहम फरीदा अंजाम दे, तो अल्लाह ने कहा मैं उस बंदे को, उस बंदी को अपने आप से जोड़ दूंगा, और कहा कि खुश हो जा कि अगर कोई बंदा तुझको काट दे, तुझको तोड़ दे, रिश्ते नातों को तोड़ दे, तो अल्लाह ने कहा उस बंदे को मैं अपने आप से तोड़ दूंगा, उसका रिश्ता काट दूंगा। अल्लाह अकबर। इससे भी हम अंदाज़ा लगा सकते हैं रिश्तों की कितनी बड़ी अहमियत है इस्लाम में, जहाँ अहमियत इस अंदाज में बताई गई, इसी तरह फजीलत बताकर भी बताया गया कि ये रिश्तेदारी को निभाना, खूनी रिश्ते हों, इंसानी रिश्ते हों, दीनी रिश्ते हों, निभाने का क्या बेहतर सिला है, ये जन्नत में जाने का अदीम जरिया है। अब्दुल्ला बिन सलाम रदी अल्लाह तआला अन्हु जो यहूदी थे बाद में इस्लाम लाए, सहाबी कहते हैं पहला कदम मदीने में जब अल्लाह के नबी सास ने रखा, बेहतरीन जो बातें अल्लाह के नबी सास ने बताई वहीं कहा, वो सिलुल अरहाम, ए लोगों रिश्तेदारी को निभाओ, सिला रहमी करो, तदखुलुल जन्नत बिसलाम, कि सलामती के साथ, आसानी के साथ, सुकून व इत्मीनान के साथ जन्नत में जाओगे। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा जरिया है। इसी तरह अगर कोई चाहता है कि उसके उम्र में इजाफा हो, उसके रोज़ी में बरकत हो, ख़ास तौर से आज के अय्याम में कौन नहीं चाहता, लॉकडाउन के मसाइल हैं, अच्छे अच्छे मालदार परेशान हैं, अच्छे अच्छे मालदार परेशान हैं, हम में से जो चाहते हैं उसकी उम्र में बरकत हो, उसके माल में बरकत हो, मन हब अयुसतलहु फ़ी रिज़्क़िही व इंसालहु फ़ी अथरिही फ़लयसिल रहिमा। अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी मशहूर रिवायत सही बुखारी मुस्लिम की, जो चाहता है कि उसकी उम्र में, उसकी रोज़ी में बरकत हो, वो सिला रहमी करें, रिश्तों को निभाएँ, रिश्तों को निभाएं, ताल्लुकात को उस्तवार करें। इसी तरह देखिए ये रिश्तों की इतनी बड़ी अहमियत बताई गई कि अगर कोई बंदा
इन रिश्तों को काट दे, सिला रहमी ना करें, ख़ास तौर से वालिदैन का एहतराम ना करें, वालिदैन के हुकूक़ अदा ना करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया, सुनन तिर्मिज़ी मुस्तनद अहमद की रिवायत जिसको अल्लामा अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही करार दिया है, फरमाया दो गुना ऐसे हैं, दो गुना ऐसे हैं अगर अल्लाह ताला चाहे इसके अलावा जितने गुनाह हैं, चाहे अल्लाह ताला आखिरत में सज़ा दे, दुनिया में उसको मुअक्कर कर दे, लेकिन दो गुना ऐसे हैं दुनिया ही में उसकी सज़ा मिल के रहेगी, आखिरत में भी है उसका अंजाम बुरा लेकिन दुनिया में ज़रूर सज़ा मिलेगी, उससे कोई छूटने वाला नहीं। पहला गुना ज़ुल्म ज़्यादती है, ज़ुल्म ज़्यादती है, अगर कोई किसी पर ज़ुल्म करता है, सताता है, इसी तरह ख़त रहमी है, ख़ास तौर से वालिदैन के हुकूक़ को ना अदा करना, वालिदैन की नाफरमानी करना, या ऐसा जुर्म है अगर इंसान माफ़ी ना मांगे, अगर इंसान तौबा ना करे तो अल्लाह ताला उसको माफ़ नहीं करेगा, दुनिया ही में उसका अंजाम उसको भुगतना पड़ेगा, किसी भी शक्ल में, किसी भी शक्ल में अल्लाह ताला जो मुनासिब समझे अल्लाह बेहतर उसको जो है सज़ा देगा, उससे कोई छुटकारा नहीं, इल्ला है कि इंसान तौबा करें, माफ़ी मांगे। अगर वालिदैन इंतकाल कर गए हैं हम उनके लिए दुआ करें, इस्तग़फ़ार करें, उनकी तरफ से आगे मैं हुकूक़ में जिक्र करूँगा, वह तमाम काम अंजाम दें, वालिदैन के लिए दुआ इस्तग़फ़ार वगैरह सदक़ा व खैरात करें, ज़्यादा उनके लिए मग़फ़िरत की जो है दुआ करें बारहा, और अगर ज़िंदा हैं तो तौबा अल्लाह से जहाँ तौबा करें वहाँ वालिदैन से जो है माफ़ी मांगे, वहाँ माफ़ी मांगे। इसी तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात का भी हुक्म दिया, तअल्लु मिन अंसाबिकुम मा तसिलूना बिही अरहामकुम, ए लोगों तुम्हारे रिश्ते नातों को, तुम्हारे जो रिश्ते हैं खूनी हैं और दीगर जो रिश्ते हैं उनको जानो, उनका इल्म हासिल करो, उनका इल्म हासिल करो, मालूम करो आखिर हमारे रिश्तेदार कौन है। हम में से बात ऐसे हैं जिनको उनके रिश्तेदार भी पता नहीं, उनकी औलाद, उनकी औलाद, हमारा क्या फ़लाँ से क्या रिश्ता है, ख़ास तौर से जो लोग दूर रहते हैं, दूसरे कंट्रियों में रहते हैं, मुल्कों में रहते हैं, या हमसे बहुत दूर रहते हैं, अक्सर लोगों को पता नहीं, जिनके वालिदैन एहतमाम नहीं करते, जिनके सरपरस्त एहतमाम नहीं करते, कितने लोग बड़े बड़े हो गए हैं पता नहीं कि उनके चाचा हैं, उनके मामू हैं, उनके फ़लाँ हैं, उनके फ़लाँ हैं, उनकी औलाद हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका हुक्म दिया है, अल्लाह हम इसकी सही समझ अता फरमाएँ। इसी तरह असल सिला रहमी की तरफ भी हमें तरगीब दिलाई गई, इस तरह भी अहमियत बताई गई, असल सिला रहमी नहीं कि हम अक्सर लोग यही करते हैं, बदले में लैसल वासिलु बिल मुकाफी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा बदले में सिला रहमी करने वाला, इन रिश्तों को अदा करने वाला, वो असल में सिला रहमी करने वाला नहीं, असल सिला रहमी करने वाला वो है, इन रिश्तों को असल मानों में निभाने वाला वो है, इदा क़ता अन तसिल रहमक, एक रिवायत में अल्फाज हैं अल्लज़ी इज़ा क़ुतियत रहमहु फलयसिलहा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जब रिश्तेदार हमसे, हम अगर चाहते हैं कि उनके साथ जुड़ें, उन रिश्तों को निभाएं, वो हमसे कट रहे हैं, तो असल उन लोगों से जुड़ना है, उन लोगों को जोड़ना है जो हमसे दूर जाते हैं, दूरियां जिनसे पैदा हो गई हैं, नाचाकियां पैदा हो गई हैं, और बहुत सारे जो मामलात आज हमारे पास मामूली मामूली बातों पर इख्तलाफ करके सालों साल की दुश्मनियां हमने बढ़ा ली। अल्लाह अकबर, ना ईदेन के मौके पर, ना शादी ब्याह के तकरीबात के मौके पर, ना दीगर जो जायज़ तकरीबात हैं उनमें तक जो है शिरकत, अगर पता चले फला आ रहे हैं तो हम भी, अल्लाह सिर मैं इशारा कर रहा हूँ, मेरे पास उतना वक्त नहीं है, आज कितने हर एक गौर करें, किसी को बताने की ज़रूरत नहीं, भले इंसान वाला नफ्स ही बसीरा, अल्लाह ने कहा सूरह क़ियामा में हर इंसान अपने बारे में जानता अच्छी तरीके से कहाँ तक वो अल्लाह का हक अदा कर रहा है, और कहाँ तक ये खूनी रिश्ते नसब हसब के रिश्ते कहाँ तक वो निभा रहा है, हर एक अपने बारे में जानता है, कोई उज़्र पेश ना करें, अदा करें, चाहे हमारे रिश्तेदार जितना कठना चाहें, चाहे हमारे रिश्तेदार हमें तकलीफ़ भी दें। उस सहाबी का वाक़िया जिन्होंने आकर शिकायत की, अल्लाह के नबी मैं बराबर निभाता हूँ, वो लोग मेरे साथ बुरा सलूक करते हैं, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर बात वाकई अगर वैसे ही है जैसे तुमने कहा है तो याद रखो अल्लाह की तरफ से एक फरिश्ता तुम्हारी हिफाजत करेगा, तुम्हारे लिए काफ़ी है, अल्लाह की मदद आएगी। अल्लाह अकबर, और बहुत सारे जो है खुशखबरियाँ दी गईं, और ये भी कहा गया इस इन रिश्तों की हकूक़ के सिलसिले में उनकी अहमियत को वादे करते हुए कहा गया ला यदखुलुल जन्नत खातियुन, जुबैर बिन मुतीम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी, मुत्तफ़क़ अलैह रिवायत सही बुखारी सही मुस्लिम में, अल्लाह के नबी साहब जो रिश्तेदारी को काटे जान बूझ कर काटता है उसको जायज़ समझता है जन्नत में दाखिल नहीं होगा, जन्नत उस पर हराम है, जो समझता है कि रिश्तेदारियाँ का काटना जायज़ है, उसकी कोई अहमियत नहीं इस्लाम में, उसका कोई मकाम नहीं, तो जन्नत में कभी दाखिल नहीं हो सकता। आज हमें चाहिए कि हम रिश्तेदारों को, रिश्तेदारों के साथ ये खूनी ख़ास तौर से रिश्ते के सिलसिले में जो ताकीद अहकाम आए हैं उसको निभाएं, उसकी पूरी कोशिश करें, और हम अल्लाह के लिए जो है अपने अंदर आजिज़ी इनके सारी पैदा करें। सामने वाला अगर नहीं आता है, सामने वाला बुरा सलूक कर रहा है, हम जाएं, हम उनके हुकूक़ अदा करें,
आगे मैं हुकूक में जिक्र करूँगा, उनको हदिया दें, उनको तोहफ़ा दें, किसी भी तरीके से उनको जो है करीब करने की हम कोशिश करें। मन तवाज़ा लिल्लाह रफ़अहुल्लाह पर अमल करते हुए हम कोशिश करें, जो अल्लाह के लिए तवाज़ो इख्तियार करें, अल्लाह के लिए आजिज़ी इख्तियार करें, अल्लाह के लिए इन तमाम चीज़ों को, इन दुश्मनियों को मिटा दें, ख़त्म करें, बर्दाश्त करें, सब्र व तहम्मुल के जज्बे के साथ आगे बढ़ें, अल्लाह ताला उसके मकाम को ऊँचा करेगा, दिलों में मोहब्बत, उल्फत व मोहब्बत अल्लाह पैदा फरमाएगा। इसी तरह याद रखें इस सिलसिले में एक अजीम वाकिया, अबू बकर सिद्दीक़ का एक मिसाली वाकिया हम याद रखें। आपका जो है खालाजाद भाई मिस्ता बिन असास रदी अल्लाह तआला अन्हु ने इतना बड़ा गुनाह किया, और गुनाह भी अल्लाह के हुकूक़ में नहीं बल्कि, और मिस्ता बिन असास वो थे जिन पर अबू बकर सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हु बराबर खर्च कर रहे थे, खर्च कर रहे थे अपना माल, उनकी तमाम ज़रूरियात मुकम्मल कर रहे थे, तमाम उनके हुकूक़, रहना सहना खाना पीना हर मुकम्मल खर्च दे रहे थे, लेकिन आपकी साहिबजादी उम्मुल मोमिनीन सिद्दीक़ा बिन्तु सिद्दीक़ रदी अल्लाह तआला अन्हा, आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा पर जिन लोगों ने इल्ज़ाम लगाया, सूरह नूर में अल्लाह ने जिसका जिक्र किया, उन इल्ज़ाम लगाने वालों में मिस्ता भी शामिल हो गए। अबू बकर ने कसम खा ली कि आज इसे मिस्ता पर खर्च नहीं करूँगा, अब तक जो एहसान कर रहा था तमाम किस्म के मामलात बंद। लेकिन अल्लाह ताला ने वला यातलि उलुल फज़्ल मिनकुम वसअति अन युतू लिल क़ुरबा, अल्लाह ने कहा कि जिनको अल्लाह ने ताकत दी है, अल्लाह ने माल दिया है, वो इस तरह की कसम ना खाएं कि अपने रिश्तेदारों पर खर्च ना करेंगे, मोहताजों पर, मिस्किनों पर खर्च ना करेंगे, बल्कि अल्लाह ने कहा कि खर्च करो, माफ़ करो, दरगुजर का मामला करो। अल्लाह तुहिब्बुना अन यग़फिरल्लाहु लकुम, कहा क्या तुम इस बात को पसंद नहीं करते अल्लाह तुम्हें माफ़ करें। अल्लाहु अकबर, अल्लाह तुम्हें माफ़ करे। गौर करें अबू बकर सिद्दीक़ कौन थे, हर खैर में आगे बढ़ने वाले, हर शर से बचने वाले। जब अल्लाह का ये फरमान नाजिल हुआ, फौरन जब सुना अल्लाह तुहिब्बून, क्या तुम इस बात को पसंद नहीं करते अल्लाह तुम्हें माफ़ करे, फौरन कहा ऐ अल्लाह मुझे ये बात पसंद है कि आप मेरी मगफिरत फरमा दें, फौरन कहा आपने कसम तोड़ी और कहा मिस्ता पर मैं अपना खर्च बराबर जारी रखूँगा, उनके साथ जो मामला कर रहे थे उससे बेहतर मामला आपने किया। अल्लाह अकबर, आज कोई है जो दावे करता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का, फिर सहाबा किराम से मोहब्बत का, कहाँ रिश्तों का पासो लिहाज आज हमारे सामने कहाँ है। हमारे बड़े घर के जिम्मेदार सरपरस्त जिनको अल्लाह ने बड़ा उम्र में बड़ा बनाया, इल्म में बड़ा बनाया, मालो दौलत की हैसियत से और जितने भी हैसियत हो सकती है जिनको अल्लाह ने मकाम दिया, जिम्मेदार बनाया, आज क्या हम वाकई अमली तौर से क्या हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़े पर हैं? अल्लाह के नबी का उसवा हमारे ज़िंदगी में है? सहाबा का उसवा सिर्फ दावे करने से कोई मुसलमान नहीं होता, दावे करने से कोई मनहज सहाबा पर नहीं आ जाता, अमल की ज़रूरत है, अमल की ज़रूरत है।